Praise the Lord and a good morning to everyone who listens to this meditation. And suprabhat aur sabko jai masih ki aur aap sabka main swagat karta hu aaj ki subah jo is manan ko sunte hain. Always remember when we hear God's word we are actually hearing his voice. Aur hamesha yaad rakhiye ki jab hum parmeshwar ke vachan ko sunte hain tab hum uski vaani ko sun rahe hain. And so today's meditation is centered around Genesis chapter 22 verses 1 and 2. और आज का जो हमारा मनन है उसे उत्पत्ति की पुस्तक 22 अध्याय पहले और दूसरे वचन से मैंने लिया है। And let me read it for you. और मैं आपके लिए इन दो वचनों को पढूंगा। And we shall read both in English and in Hindi. और अंग्रेजी और उसे हिंदी भाषा दोनों में हम पढ़ेंगे। After these things, God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, Here am I. And he said, Take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. In baaton ke paschat aisa hua ki parmeshwar ne abraham se yah keh kar uski pariksha ki hey abraham usne kaha dekh main yahi hu usne kaha अपने पुत्र को अर्थात इकलौते पुत्र इसाक को जिससे तू प्रेम रखता है संग लेकर मोरिया देश में चला जा और वहाँ उसको एक पहाड़ के ऊपर जो मैं तुझे बताऊँगा होम बलि करके चढ़ा। You know, Abraham was walking with the Lord. और ये अब्राहम परमेश्वर के संग चल रहा था। And in this passage we read about a sacrifice Abraham was to make. और इस वचन में हम पढ़ते हैं एक बलि के बारे में जो अब्राहम को देनी थी। And so this morning let us together meditate this extreme sacrifice he was called to make. और इसलिए आज की सुबह आइए हम एक साथ मिलकर देखें इस गहन बलिदान की ओर जो अब्राहम को परमेश्वर ने देने के लिए बुलाया। And let us look into mainly two, three things. और आज की मनन के लिए हम तीन बातों की ओर देखेंगे। First, let us look into the purpose of such a harsh demand. और आइए पहले हम देखें उस उद्देश्य की ओर कि ऐसी कठोर मांग के पीछे परमेश्वर का उद्देश्य क्या था। And the purpose is mentioned in the verse first itself. और पहले ही वचन में उद्देश्य लिखा है। God tested Abraham. परमेश्वर ने अब्राहम की परीक्षा ली। That's the purpose. और यही उद्देश्य था। He was testing. परमेश्वर उसकी परीक्षा लेना चाहता। You know, Abraham came out of his native city and native place, leaving everything in order to follow this Jehovah God who called him. और अब्राहम तो अपने उस घराने से निकलकर और सारी बातों और रीति रिवाजों से निकलकर इस यहोवा परमेश्वर के पीछे हो लिया जिसने इसे अब्राहम को बुलाया। And so after all these things, और इन सारी बातों के पश्चात God was testing. परमेश्वर उसकी परीक्षा लेना चाहता था। How much, what is the level of Abraham's love for God? कि अब्राहम का प्रेम का स्तर परमेश्वर के लिए कैसा है? Many times God asks us to sacrifice things. और कई बार परमेश्वर हमसे इस बात को कहता है कि हम अपने जीवनों में कुछ बातों का बलिदान कर दें। And at times we don't fully appreciate these sacrifices. और कई बार ऐसा होता है कि हम इन बलिदानों के प्रति सराहनीय नहीं होते। Because in our thinking these are very hard things for me to sacrifice. क्योंकि हमारी समझ में ये तो बड़े ही कठोर या मुश्किल बलिदान हैं जो हमें अपने जीवन में देने हैं। And we are faced with the choice, either to follow Jesus fully or go our own way. और हमारे सामने एक चुनाव रख दिया जाता है कि या तो हम यीशु के पीछे पूर्ण रूप से चलें या हम नहीं। This is the choice. और यही चुनाव है। And you know, with God, there is no in-between condition. और याद रखिए कि परमेश्वर के साथ कोई बीच का रास्ता नहीं है। God, however, has to test us, no matter what our reactions are. और परमेश्वर को तो हमारी परीक्षा लेना अनिवार्य है या आवश्यक है, ये मायने नहीं रखता हम कैसी परिस्थितियों से होकर के निकलते हैं। One good test is when God puts us up against something we cannot handle.
और एक अच्छी परीक्षा यह है कि जब परमेश्वर हमें ऐसी परिस्थिति के सामने खड़ा कर देता है जिसका सामना हम खुद नहीं कर सकते। And the only way is to look up. और सिर्फ एक ही मात्र रास्ता दिखता है कि हम ऊपर उसकी ओर देखें। Remember Moses and the snake. और याद रखिए मूसा और उस सर्प या सांप के बारे में। While God was calling Moses to go back to Egypt. और जब परमेश्वर मूसा को मिस्र जाने के लिए वापस बुलाया। And that too at the age of 80. और वो भी 80 साल की उम्र में। Moses was trying to find out any excuses to escape the call of God. और मूसा तो हर प्रकार से बहानेबाजी कर रहा था परमेश्वर के साथ कि किसी प्रकार वो परमेश्वर के न्योते या बुलाहट को अपने जीवन से दूर कर दे। Then God was appearing to him in a burning bush. और तब परमेश्वर उस जलती हुई झाड़ी के सामने उसके जलती हुई साड़ी आग के रूप में उस झाड़ी के सम्मुख उसके प्रस्तुत हुआ। And at the word of God, Jehovah God, he removed the shoes from his feet. और यहोवा परमेश्वर की अनुमति आज्ञा के अनुसार उसने जूतों या चप्पलों को निकाला। And yet we find Moses giving all the excuses that he could find to escape. और हम देखते हैं कि मूसा हर एक बहाना दे रहा था कि किसी रीति से वो बच सके। And God became a little angry with और परमेश्वर थोड़ा सा गुस्सा मूसा से हो गया। And so Moses was still holding on to that rod, the shepherd's rod. और मूसा अभी भी उस चरवाहों की डंडी या उस भेड़ चराने की जो डंडी या लाठी साथ थी उस सूठे को पकड़े हुए था। So God said, और परमेश्वर ने कहा, Why don't you put down and throw away your rod on the ground? परमेश्वर ने मूसा से कहा, क्यों नहीं तू अपनी इस लाठी को जमीन पर फेंक दे? Which Moses did. और मूसा ने ऐसा ही किया। And as soon as the rod touched the ground, immediately the rod became a living snake. और जैसे ही वो लाठी जमीन पे गिरी, वो एक जीवित सांप के रूप में बदल गई। And the first reaction of Moses was to run away. और जो पहला काम मूसा ने किया वो भागने की कोशिश। To escape the snake. ताकि वो सांप से बच सके। And God called him back. लेकिन परमेश्वर ने उसे वापस बुलाया। And conveyed this message. और इस संदेश को दिया। Come back. वापस आ। You will not solve the problem of snake by running away. कि तू सांप की समस्या को उससे दूर भागने के द्वारा सुलझा नहीं सकता। Because wherever you run to. क्योंकि जहाँ कहीं भी तू भागेगा। And wherever you arrive. और जहाँ कहीं भी तू पहुँचेगा। You will find the snake there. तू वहाँ पर उस सांप को पाएगा। So there is no way you can escape. तब तू इस कारणवश को ऐसा तरीका है ही नहीं तो तू बच सके। But at the same time. लेकिन साथ ही साथ। You can solve the problem of snake by doing one thing. तो इस सांप की समस्या को तू एक बात करने के द्वारा दूर कर सकता है। Pick it up by its tail. आप उसकी पूंछ के द्वारा इसे उठा ले। In other words, God was telling him. और दूसरे शब्दों में परमेश्वर मूसा से ये कह रहा था। Confront the snake. कि सांप का सामना कर। And handle the snake. और उसे संभाल। And pick it up. और उसे उठा ले। By its tail. उसकी पूंछ के द्वारा। Instead of running away. और इसकी बजाय कि तू उससे भागे। Because a fearful man cannot be a leader to set a group of people free from the bondage. क्योंकि याद रखिए एक भयभीत मनुष्य कभी भी लोगों का चरवाहा या अगवा नहीं हो सकता ताकि वो उन्हें आजाद करे। When we are tested, जब हमारी परीक्षा ली जाती है, we need to learn to trust God who is testing us. तब हमें इस बात पर भरोसा, इस बात को करना आवश्यक है कि हम उस परमेश्वर पर भरोसा रखें जो हमारी परीक्षा करता है। So Moses came back. और इसलिए मूसा वापस आया। Picked the snake up by its tail. और उस सांप को उसकी पूंछ के द्वारा उठाया। And as soon as he picked it up, और जैसे ही उसे उठाया, that snake became again the same old rod. तब वो सांप फिर से वो पुरानी लाठी के रूप में बदल गया। See, when God tells you something, याद रखिए जब परमेश्वर आपसे कुछ कहता है, it may be to give up something. हो सकता है कि वो इस बारे में है कि आपको पुरानी बातें छोड़नी है। But then
His purpose is not to rob you of what you are carrying. लेकिन उसका उद्देश्य ये नहीं है कि वो आपको आपके जीवन से जीवन चुरा ले. Once you are tested, जब आपकी परीक्षा ली जाती है, because an untested faith cannot be trusted. क्योंकि याद रखिए कि ऐसा विश्वास जिसकी परीक्षा ना ली जाए उस पर कभी भरोसा नहीं किया जा सकता. Therefore, when God allows you to go through a test, और इसलिए जब परमेश्वर यह अनुमति देता है कि आप किसी परीक्षा से होकर के go through it, तब आप उससे निकलें. While you are going, जब आप उससे निकलते हैं, trust God, परमेश्वर पर भरोसा रखें. He will not fail you. वो आपको कभी असफल नहीं करेगा. Isn't that a wonderful lesson? क्या ये एक अद्भुत शिक्षा नहीं है? And the second thing we learn is, जो दूसरी बात हमने सीखी, the price of the sacrifice. उस बलिदान के लिए क्या मूल्य चुकाना था? That sacrifice had a supreme price. और उस बलिदान का एक बहुत ही मूल्यवान दाम था. Your son. और वो था इब्राहिम का पुत्र. Your only son. और जो तेरा सिर्फ एक लौता पुत्र है. And your only son whom you love. और वो एक लौता पुत्र जिससे तू बहुत प्रेम करता है. Abraham waited 25 years to receive this promised son. और इब्राहिम तो लगभग 25 साल तक इंतजार किया. And now कि God इस वादे के बाद बेटे को पाए. Now God is testing him by asking to take him and offer him as a sacrifice. लेकिन अब परमेश्वर उसकी परीक्षा ले रहा है कि तू अपने इस बेटे को ही उस बलिदान के रूप में दे. My friends, that is the extreme supreme test. और मेरे मित्रों, ये है वो सबसे भयानक, ये सबसे कठोर परीक्षा. And thank God, Abraham won it. और धन्यवाद हो परमेश्वर का कि इब्राहिम इस परीक्षा को जीत और इस परीक्षा को जीत गया. And therefore, और इसलिए He became known as the father of the faithful. वो विश्वासी योग्यों का पिता ठहराया. His name shines like the star. और उसके नाम उन तारों के समान चमकते हैं. And even today. और आज के दिन भी. He gives us the inspiration and the confidence and the courage to go through any test in life. आज के दिन भी ये इसका जीवन हमें प्रोत्साहन, हमें हियाव और भरोसा देता है कि हम अपने जीवनों में किसी भी परीक्षा से होकर के निकल सके. I read about a woman in England many years ago. और मैंने एक स्त्री के बारे में सुना जो कि इंग्लैंड में पाए जाते हैं कई साल पहले. He had five sons. उनके पास She had five sons. उनके पास पांच बेटे थे. And she was a widow. और वो एक ऐसी स्त्री थी जिनके पति की मृत्यु हो चुकी थी. And he heard about the extreme sacrifices that certain missionaries were doing to go to certain African tribal area, and those who went, they were all murdered. और उन्होंने उस स्त्री ने सुना कि कैसे कई सारे मसीही में सेवा कार्य करने वाले और अफ्रीकी महादेश जाकर सेवा को करने के लिए गए और उनमें से बहुत से मार डाले गए. So she started sending her sons. तो उसने अपने बेटों को एक सेवा करने के लिए These sons also loved the Lord and dedicated their life for missionary. और ये बेटे भी परमेश्वर से बहुत प्रेम करते थे और अपने जीवनों को सेवा कार्य के लिए समर्पित कर दिया. The first son went. पहला बेटा गया. Within a few months he was killed. और कुछ ही महीनों में उसे मार दिया गया. She sent the second son. उसने दूसरे बेटे को भेजा. He within a year that son was killed. और एक साल के भीतर वो दूसरा बेटा भी मार दिया गया. She sent the third one. उसने तीसरे बेटे को. And the fourth one. और फिर चौथा. And the fifth one also. और फिर पांचवा बेटा भी. One by one. एक-एक करके. All of them were sent as missionaries by this widow mother, and they all were. Died as martyred. और इस माँ ने एक-एक करके अपने पांचों बेटों को वहाँ भेजा सेवा कार्य करने के लिए और एक-एक करके पांचों बेटे को मार डाला गया. And when she heard, और जब उसने इस बात को सुना, that her fifth son also was killed, कि उसका पांचवा बेटा भी मार डाला गया है, she started crying uncontrollably. तब उसने बड़े अनियंत्रित रूप से रोना शुरू कर दिया. Why was she crying? और क्यों वो रो रही थी? Not because her five sons were killed. इसलिए नहीं कि उसके पांच बेटे मार दिए गए. But the realization that she had no more sons to be sent as a missionary. लेकिन अब उसके पास और कोई बेटा है ही नहीं कि वो सेवा कार्य के लिए भेज सके. Here is love in its extreme. और यहाँ पर हम देखते हैं कि ऐसा प्रेम जो अपनी सबसे ऊपरी सीमा पर है. Oh, I pray. और इसीलिए मैं प्रार्थना करता हूँ. That I had
at least 1/100th of that kind of love for Jesus. कि काश मेरे पास भी उसका उस ऐसे प्रेम का सवा हिस्सा या सवा भाग उस प्रेम का मेरे पास भी होता. My friends, मेरे मित्रों, it is easy to say yes, I love God. ये तो आसान है कि हाँ मैं परमेश्वर से प्रेम करता. Everyone you ask, do you love God? Yes, yes, I love God. आप किसी से भी पूछिए क्या तू परमेश्वर से प्रेम रखता है, वो कहता हाँ मैं परमेश्वर से प्रेम रखता. It is meaningless. लेकिन ये तो अर्थहीन है. Unless that love is tested. और ये अर्थहीन है तब तक जब तक उस प्रेम की परीक्षा ना ली जाए. How about you, my brother? आपके बारे में क्या कहें मेरे भाइयों? And the third thing is. और जो तीसरी बात है. The place of sacrifice. ओ बलिदान का स्थान. God instructed him to go to Moriah and sacrifice. और परमेश्वर ने उससे ये कहा कि तुम मोरिया देश में चला जाओ और वहाँ पर एक पहाड़ के ऊपर ये बलिदान देना. A 3 days journey. तीन दिन की यात्रा. You know, Abraham had plenty of time while walking or riding the donkey. और अब्राहम के पास काफी समय था जब वो अपने गधे पर यात्रा कर रहा था. To return home with the boy. कि वो बेटे के साथ घर वापस चला आए. I am sure he battled within his heart this thought. और मुझे पूरी विश्वास है कि वो इस विचार के संग अपने हृदय में लड़ता रहा. But he said no. लेकिन उसने कहा नहीं. I love God. मैं परमेश्वर से प्रेम करता हूँ. My love is great. और मेरा प्रेम महान है. And I have to prove my love. और मुझे अपने प्रेम को साबित करना है. And he kept going. और उसने जाना जाता रहा. Until he arrived. You know, you can imagine the level of separations also. और आप देख सकते हैं कैसे वो अलगाव के अलग अलग स्तर से होकर के निकले. First they both the father and mother separated from the mother. पहले बेटा और बाप माँ से अलग हुए. And then after 3 days of journey they arrived at the valley of the Moriah. और 3 दिन की यात्रा के पश्चात मोरिया नगर के पहाड़ के निकट पहुंचे. And so they separated from the servants and the donkeys, telling them, "You stay here. I and the boy will go and worship God and come back." और उसके पश्चात उस घाटी में पहुंचने के बाद उन्होंने गधों और सेवकों को वहीं छोड़ करके कहा कि मैं और मेरा बेटा आराधना करके वापस लौट आएंगे. You know why? आपको पता है क्यों? First of all, the mother would not have allowed. और पहली बात तो ये कि माँ कभी अनुमति देती ही नहीं कि बेटे का बलिदान करे. Secondly, दूसरी बात, the servants would not have allowed. और वो दास भी इस बात को करने नहीं देते अब्राहम. When they see Abraham, the old man is making an altar and setting the firewood and then binding the sacrifice Isaac. जब वो देखते कि ये बूढ़ा वृद्ध अब्राहम उस वेदी को तैयार करके उस बलिदान को बांध रहा है जो कि खुद उसका बेटा है. And so separate ourselves from everything and everyone who can be a potential hindrance to our following Jesus wholehearted. और इसका मतलब ये है कि हम खुद को उन सारी बातों से या लोगों से अलग कर लें जो हमारे जीवनों में प्रभु यीशु मसीह के निकट आने में एक रुकावट बन सकते हैं. The place, वो स्थान. Always remember, हमेशा याद रखिए. You cannot be among the same people who worship the same kind of idols or anything. Once you have met the one and only true living God. तब आप उस स्थान पर नहीं हो सकते, उन लोगों के संग नहीं रह सकते जो मूर्ति पूजा करते हैं. जब आप इस परमेश्वर से आपकी मुलाकात हो चुकी है. Separate yourself from everything and everyone whom you think will be an hindrance. खुद को हर एक जन, हर एक ऐसे व्यक्ति से, हर एक ऐसी बात से आप अलग करें जो आपके लिए रुकावट बन सकती है प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलने के. And he gives the grace. और वो अनुग्रह देगा. He gives the power of the Holy Spirit. और वो पवित्र आत्मा का सामर्थ्य देगा. Lord, we thank you this morning. पिता, हम धन्यवाद करते हैं सुबह. We need the Holy Spirit. हमें तेरी पवित्र आत्मा का आवश्यकता. Without him, O Lord, we will fail. और उसके बिना हम असफल हो जाएंगे. So Holy Spirit of God, you come and fill me. और इसलिए पवित्र परमेश्वर का पवित्र आत्मा पाए और मुझे भरते. And then possess me. और मेरे ऊपर पूरा नियंत्रण ले. That I may be under the control of the Holy Spirit. ताकि मैं पवित्र आत्मा के नियंत्रण में पाया जाऊं. Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु. To enabling us to do otherwise impossible. ताकि ये करने के लिए आपने हमें सशक्त बनाया जो कि असंभव है. For the glory and the honor of our God. और परमेश्वर की महिमा और आदर के लिए. In Jesus' name. यीशु के नाम में. Amen. Amen.